ये है केविन टेक का GSM प्लस मॉडल विद बैटरी, जिसका फ़ायदा मेनली बताया जाए तो ये लाइट आने पर कॉल करता है अपने नंबर पर जो कि हमने सेव किए हुए हैं। इसमें कितने नंबर सेव कर सकते हो, सिम डालना पड़ता है, नॉर्मल सिम जो हमारे यूज़ में आता है, विद मैसेज इसका रिचार्ज होता है। और इसको रेगुलर मंथली बेसिस करो या आप ईयरली बेसिस करो, इसको रिचार्ज करना पड़ता है विद SMS सर्विस, जो डेली के 100 SMS आते हैं। तो ये जब भी लाइट आती है जाती है तो मैसेज डालता है, और एक नंबर पे जो मेन फर्स्ट टाइम ऐड